वो देखिए डॉक्टर साहब कैसे फंस रहा है, जैसा कि आपने बताया था मैंने उसको बांध के रखा है। आप किसी तरह से सुई लगा दीजिए बस। मैं तो टेंशन मत ले, इस बार तो साले को सुई लगा कर रहूंगा। ये मेरे साथ कंपाउंडर है ना, ऐसे ऐसे मरीज को रोज पकड़ता है। चलो भाई। लगा पड़ता है यानी। अच्छा आएगा तब मैं इसको क्या होता है? कोने बात के कंपाउंडर पकड़ो उसको। और अभी तो रुको। भाई डॉक्टर साहब भाई